अरे कोई रूल लगी दुकान, वो दुकान रूल लगी है यार। वो क्या रूल है यार? डूब जा सके अले रुको ये स्टेबलाइजर ऑफ करो जी, ऑफ करो। बालो कितना है? बस ठीक है, बस ठीक। इस वक्त सुरनकोट बाजार की हालत है। यहाँ पे काफ़ी तादाद में जो है वो नुकसान हो चुका है और दुकानें जो है 4-4, 5-5 फुट पानी जो है वो पानी में घुस चुका है।